कैसे हैं आप लोग? फ़िलहाल कुवैत में मैं हूँ। गाड़ी है मेरी। इस गाड़ी को मैं छोड़ने आया था। नई कार की डिलीवरी थी। गाड़ी का ब्रांड का नाम पड़ा। क्या गाड़ी है भाई, मतलब इसका कमाल का जो है वो है। क्या चल रही है, ब्रेक दिया, इसको जो चलाएगा वही समझेगा इसका मज़ा। देखो कैसे चल रही है, इतना स्मूथ चल रही है, मतलब क्या बताएं। मुझे का इसका जो मेरा कस्टमर है उसके पार्किंग में डालनी थी गाड़ी, उसके पास ऑलरेडी खड़ी है। नाइट के टाइम में दिखा नहीं सकता ज़्यादा। ऑलरेडी उसके पास एक रेंज रोवर खड़ी, एक लेक्सस खड़ी है, और उसने अपने कार कलेक्शन में एक और गाड़ी ऐड कर ली। उसके पास गाड़ियाँ तो और होंगी, लेकिन बट अभी फ़िलहाल यही है। ये देखो सामने लेक्सस खड़ी है, ये रेंज रोवर है का तो भाई बात ही अलग है। ये क्या चलता है भाई ये गाड़ी। एक मिनट में डैशबोर्ड है, इसका लाइट जला के दिखाता हूँ अंदर का इंटीरियर। 하이패스 카드를 넣어주세요.